दिवाली है, मम्मी बोल रही हैं नए कपड़े लाने हैं, नए कपड़े पहनने। अपने अंदर से आवाज आ नहीं रही है। खुद को लग रहा है कि जीवन में कुछ कर लें, 4 पैसे कमा लें, अपने पैसे से कपड़े लाएं, माँ बाप को दिलाएं। वो दिवाली कब आएगी? क्या मैं वो दिवाली अपने माता पिता को दिखा पाऊंगा या नहीं दिखा पाऊंगा? इस बात का स्ट्रेस। रंगोली सी रातें तारों वाली, ऐसा इश्क हुआ है जैसे आई दिवाली।